बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मगरिबी और मानसून बारिशों का नया सिलसिला इस वक्त मुल्क के बड़े और वसी इलाकों में गरज चमक और आंधियों के साथ बारिश का बास बनता हुआ, जबकि आने वाले मज़ीद 24 से 48 घंटों के दौरान यानी आज और कल 28 और 29 अगस्त के रोज़ इसी सिलसिले के बायस मुल्क के ज़्यादातर बालाई और वसी इलाकों में गरज चमक और आंधी के साथ वक्फे से बारिशों के सिलसिले जारी रहेंगे। तफसीलात के मुताबिक आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, पेशावर, मर्दान, सवाबी, हरीपुर समेत सूबा खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में, शुमाल मशरक़ी बलोचिस्तान के कुछ इलाकों में और ख़ास तौर पर लाहौर, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, कीता, पुठवार, अटक, जयराम, चकवाल, नारोवाल, सियालकोट, गुजरांवाला, गुजरात, मंडी, बहावलदीन, हाफिज़ाबाद, मियांवाली, खोशाब, झंग, चिन्योट, नूरपुर, थल, टोबा टैक्सिंग, पाकपतन, अवकाड़ा, कसूर, ननकाना साहिब, शेखुपुरा, सरगोदा और फैसलाबाद डिवीज़न समेत बालाई और वस्ती पंजाब के ज़्यादातर इस्लामी और लिया, भकर, डीजी खान, पीरमैल, कमालिया, मियाँ चैनू, साहिवाल और मुल्तान डिवीज़न समेत जनूबी पंजाब के बाज़ इलाकों में भी गरज चमक, तेज़ हवाओं और आंधी के साथ बारिश, जबकि बालाई और वस्ती पंजाब के इलाकों में ज़्यादा मूसलाधार और तूफ़ानी बारिश का इम्कान और बारिशों का ज़्यादा फोकस बालाई और वस्ती पंजाब पर ही रहेगा। सूबा सिंध और बलूचिस्तान समेत जनूबी पंजाब के दीगर ज़्यादातर इलाकों में अगस्त के बकिया दिन भी मौसम खुश्क रहेगा। किसी खातिर खा बारिश का इम्कान नहीं, ताहम मुल्क भर में हब्स और गर्मी की शिद्दत में कमी रहेगी, जबकि 3 से 4 सितंबर से मगरबी बारिशों का एक और ताकतवर सिलसिला मुल्क में दाखिल होगा। शुक्रिया, खुदा हाफिज़।